यूट्यूब का चैनल बनाओगे, ए टू फैमिली आपको भी सपोर्ट करेगी। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। 1 2 3 ये लीजिए। 7th प्ले बटन इन अ रो एंड दिस इज द 7th प्ले बटन। अभी भी आपको नाम नहीं दिख रहा होगा तो मैं आपको चैनल का नाम बताता हूँ। ओके, द चैनल नेम है जो इस पे लिखा है, मैं आपको दिखाता हूँ, जरा देखिए ध्यान से। दिस इज A2 मोटिवेट। सो द चैनल नेम इज A2 मोटिवेट अरविंद अरोड़ा। दिस इज द चैनल नेम। आप लोग जाके सर्च करेगा A2 मोटिवेट अरविंद अरोड़ा, उसके भी 1 लाख हो चुके हैं। इनफैक्ट अभी तो 2 लाख हो चुके हैं। सो अराउंड 2 लाख सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। एंड दिस इज द 7th प्ले बटन इन अ रो। पीछे आपको दिख रही होंगी, काउंट करते हैं फिर से, मजा उसी में है। नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4, नंबर 5, नंबर 6। थोड़ा पिक्चर में लेते हैं ना, मजा नहीं आएगा ऐसे। ओके, 1 2 3 4 5 6 एंड दिस वन इज 7। ओह माय गॉड, लुक एट इट। है ना, कैसा लग रहा है आपको? आपको ये फीलिंग कैसी लग रही है? और A2 मोटिवेशन की फैमिली, and this is the 7th play button in a row. Thank you so much YouTube, thank you so much all the supporters and lovers of A2 motivation family. आप लोग नहीं होते तो शायद हम यहाँ तक नहीं पहुंचते। अब सवाल ये कि इसे चलाता कौन है हमारी फैमिली में, कौन है ना? तो मैं आपको बताता हूँ, हमारी फैमिली में ये जो चैनल है A2 मोटिवेट अरविंद अरोड़ा, जो चैनल है बेसिकली वो चलाता है फिरोज एंड